सो गैस ये जो आप देख रहे हो ये एक कॉटन का फार्म है एंड गैस यहाँ पर देख सकते हो पूरे कॉटन भी है एंड गैस मतलब यहाँ पर मतलब बहुत अच्छा नज़ारा है। सो देखिए गैस एंड मतलब मुझे वहाँ जाकर बहुत अच्छा लगा। सो इधर बाद में बहुत सारे खेत थे एंड ये टोटल पूरा एक फार्म है गैस, बहुत बड़ा है एंड गैस इसमें से कॉटन निकलता है। सो देखिए गैस मतलब बहुत अच्छा है नज़ारा। सो इधर एक खेत है पूरा जल गया एंड सो ये शॉट कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट शॉट में, तब तक के लिए बाय बाय।